थे, आप देखे थे वहाँ फाटक लग गया था, इसके थोड़ा गेट था यार, हम लोग उसे खड़ा नहीं किया इतना टाइम, बोला हम घुमाए यार। तो अब वापसी जा रहे हैं, अब पीछे कहीं और ब्लॉक करते हैं यार। और सब गाइस यार चैनल सब्सक्राइब कर देना यार, चैनल का नाम बता देता हूँ, राजा जबराव है। मारना है, क्या हो रहा है? अकेला मारूं? नहीं यार, साथ में मारेंगे, मजा आएगा यार। अरे थोड़ा मजबूत से डालना, ऐसे ऐसे सीट बेल्ट की तरह। देखो गाइस, पीछे वाला मेरा दोस्त है, डर रहा है यार, मेरा पीछे मुझे नहीं मारना है यार, तो अकेले मार ले, मैं पीछे बैठ जाता हूँ, उतर जाता हूँ गाइस। यार यहाँ साथ में नहीं बैठूंगा, अगर साथ में बैठ जाऊंगा तो यार कोई गिरा से भी देगा गाड़ी। यार अपने बंदे को भरोसा ही नहीं यार अपने ऊपर, दोस्त के खातिर थोड़ा साउंड क्या हो गया? अबे लेते हैं आगे, सूरज के घर से लेते हैं। देख सकते हैं ये चिंता नहीं है। डर लग रहा है क्या? अरे खोल तो दिया मोबाइल मेरा, हो गया ना? हो गया तो ठीक है। चलते हैं यार वहाँ पर जहाँ सब मेरे दोस्त सब है ना यार, जो मेरे दोस्त हैं वहाँ बैट बॉल खेल रहे हैं, वहाँ पर चलते हैं, देखते हैं सब क्या कर रहे हैं। लोग बुलाए भी थे यार फोन करके, मैं थोड़ा ब्लॉग कर रहा था ना, जिस करके मैं गया नहीं, बट अभी जा रहा हूँ, आपको दिखाता हूँ वहाँ जा करके। इधर को है? नहीं नहीं, वो देख वो खेल रहे हो, देख उधर ही तो जा रहा हूँ, और किधर जा रहा हूँ? सरकार लोग है ना, सरपंच सब कुछ नहीं कराते हैं, कुछ नहीं, सब सारे खाते हैं लोग यहाँ के। मेरी तो यही गुंजाइश है, सरपंच को उठा लो यहाँ से, सरकार से दूर, ये सब किसी काम के नहीं रहे हैं। ये सरपंच वगैरह जो है ना, सबके सब ठोक के उड़ा दो यार, ये लोग है नहीं यहाँ काम के। देख रहे हो कैसे हम बैट बॉल खेल रहे हैं सारे अपने गाइस। अबे गाइस चल रहा है बे, तेरा साला फॉलोवर्स आता सी हैं? R15 मिलेगा राजा।